आज असराज की जानब से 2 बिरयानी की जो देगे हैं वो तकसीम की जा रही हैं। अभी पैकिंग जारी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मोस्टली जो पैकिंग है वो मुकम्मल हो चुकी है। तो इंशाल्लाह थोड़ी देर तक ये पैकिंग मुकम्मल हो जाएगी, तो उसके बाद असराज की टीम जो है वो जहाँ पे फ्लड विक्टिम्स है वहाँ पे जाएंगे और इंशाल्लाह उनमें तकसीम करेंगे। तो अगर आप भी इसमें अपना हिस्सा डालना चाहते हैं तो हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया।